والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. One of the great name which appears in the shuyukh and mashayikh of Tariqah-e Muhammadiyya is of Sheikh Abu Madian, Ghaus Abu Madian Maghribi. In these mashayikh, they have been on the status of Ghaus of their time, many in the silsila. And Qutabs, this all these type of people, and some are even very high status. So one of them is Sheikh Abu Madian Shu'aib, Abu Madian Ghaus Maghribi, Rahmatullah Alayhi, who also was student of several mashayikh and was from Europe, lived in Spain, and then traveled to the Morocco and other countries for learning knowledge. And he met many awliya. His first Sheikh, Sheikh Abu Ya'za Maghribi, Rahmullah, was a great wali. Then Sheikh Abdul Qadir Jilani, also met him at the time of Hajj in Haramain Sharifain. So very learned person, and who himself reached after Hazur Ghose Paak, he was the Ghaus of time. The Ghausiya was transferred to him, actually such a high status ranking person. So he gave a nasiha once actually and mentioned about the shama'il, about the sunnah of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rather this Ramadan of Sheikh Abu Madian Maghribi rahmatullah, about the sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. He said that everyone speaks of following the sunnah. फरमाया बहुत सारे लोग, ये मदीन फरमा रहे हैं, बहुत सारे लोग, बहुत सारी जमातें वो सुन्नत के बारे में बात करती हैं, सुन्नत के बारे में दावा करती हैं, हम सुन्नत को फॉलो करते हैं, दे क्लेम टू फॉलो सुन्ना, बट दे डू नॉट नो व्हाट द रियलिटी ऑफ सुन्ना इज. लेकिन उनको सुन्नत की रूह का, द स्पिरिट ऑफ द सुन्ना, द हकीका ऑफ सुन्ना, दे डोंट नो. उनको सुन्नत की हकीकत का इल्म नहीं. Here, Rahmahullah said that they have made the sunnah empty signs that have no meaning beyond self-aggrandizement. فرمایا کہ کئیوں کے نزدیک بس سنت جو ہے یہ ایک کچھ علامات کا, کچھ جو ہے ظاہری نشانیوں کا نام رہ گیا ہے, اور وہ اس کو بھی وہ اپنے آپ کو بڑا بنانے اور بڑا دکھانے میں ہی استعمال کرتے ہیں. دیٹ از اے سنہ ایمپٹی سائن, دیٹ دیر آر سرٹن سائنز ایمپٹی دے اپیئر ٹو بی ایکٹنگ اپن وچ ہیو نو میننگ. ان کے اندر وہ روح نہیں, بیانڈ سیلف اگرنڈائزمنٹ, ایکسیپٹ ایکچولی دے بی لٹل ادرز. Firstly, they are empty themselves. They don't have the reality of the sunnah. Secondly, they do self-projection and aggrandizement, meaning that actually that they think they are the best and they are the better ones than the others. So they will have few signs of sunnah. Someone is wearing imama, someone, for example, an example is like this, for example, signs. They are signs of sunnah. There is ruh of sunnah, there is meaning to it. But all they are doing it, they are doing it themselves, but at the same time,
they think of themselves very high and think of the others who are not following very low, or even actually they would not consider them as proper pious people. Although, for example, they will just even have this in this sense that the color which they are wearing, it is, they are giving that also more importance than actually the honor of a Muslim. While the Mashayikh Shaykh Bahauddin Zakariya Rahmatullah Alayhi, he said that don't look with belittlement at any sinful person. तो इनमें से कुछ लोग ऐसे हैं फरमा रहे हैं कि जो ज़ाहरी सुन्नत की इलामात को दाढ़ी रखते हैं, इमामा शरीफ पहनते हैं, कोई लिबास पहन लिया, लेकिन उनकी जो उसका असर ये है कि बजाय उसमें उनमें और आजजी आती, इनकसारी आती, कि वो ज़्यादा अपने आप को समझते हम फिर भी कमतर हैं मखलूक में, उनमें वो तकब्बर और बढ़ापन आ गया। अब वो जो नहीं फॉलो कर रहे सुन, उनको वो जो है वो हकीर समझते हैं दिल में, उनको जो है वो बुरा भला जो है वो कहते हैं, उनको समझते हैं कि ये तो अब जो है जहन्नमी लोग हैं या ये बिल्कुल जो है दुत्कारे हुए हैं। हालांकि सुन्नत का तो ये होना चाहिए था कि इनमें आजजी आती, इनकसारी आती, दूसरों को ये बेहतर जानते, फिर भी भाई कोई पता नहीं कि उनके क्या हवाल हैं। तो हज़रत बहाउद्दीन ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने फरमाया कि किसी भी गुनाहगार को हकारत की निगाह से ना देखो। कोई बंदा गुनाहगार भी है, वो नहीं अमल कर रहा, नहीं चल रहा दीन पर, या कोई गलत काम, तो ठीक है उस गुनाह से तो बुग़्ज़ रखो, गुनाह को बुरा ज़रूर समझो, लेकिन उस मुसलमान को हकारत ना से ना देखो, उसकी हकारत ना करो। सो यू कैन, समवन इज नॉट फॉलोइंग, समवन इज फॉलोइंग अ सिन और समथिंग, डू नॉट बिलिटल द मुस्लिम बिकॉज ऑफ दैट, बट बिलिटल दैट सिन, बिलिटल दैट क्राइम, हेट दैट क्राइम, हेट दैट सिन, बट नॉट द मुस्लिम। तो हज़रत बहाउद्दीन ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि कई ऐसे गुनाहगार लोग तुम जिनको गुनाहगार और हकारत से देख रहे हो सकता है कि अल्लाह पाक उन्हें इतनी हदायत दे कि वो नेक नहीं बल्कि तुम्हारे उस्ताजों में से अल्लाह उनको बना दे, मशायख में से बना दे। और ऐसा हुआ है, शराबी कबाबी लोग बड़े बड़े औलिया बन गए। फरमाया एक तो हम तो आम तौर पर यही कहते हैं दूसरों को हकीर मत समझो, तो वो फरमा रहे हैं कि ये ऐसा भी होता है कि अल्लाह उस बंदे को वो मुकाम बाज़ दफ़ा दे देता है कि वो तुम्हारे उस्ताजों और पीर और मशाइख के दर्जे में वो बंदा आ जाएगा एक वक्त आए। तो इसलिए जो है तुम्हें कैसे ये यानी सूट करता है या मुनासिब है कि तुम मुसलमानों को जो है वो हकीर समझो, बल्कि गुनाहों को हकीर समझो और गलत कामों को हकीर समझो। और फरमाया शहबू मदीन ने, अगर ये तुम्हारी सुन्नत है तो इससे तो बेहतर है तुम अमल ना ही करते इस पर। अगर तुम्हें वो तकब्बर और ये चीज़ें पैदा हो रही हैं तो तुम सुन्नत पर धोखे में हो कि तुम सुन्नत पर चल रहे हो, तुम कोई सुन्नत पर नहीं चल रहे, तुम सुन्नत के ख़िलाफ़ चल रहे हो। और जो थोड़ा बहुत इलामतें इस्तेमाल कर रहे हो वो भी अपनी बढ़ाई के लिए, अपनी प्रोजेक्शन के लिए कर रहे हो, विदाउट द रियलिटी ऑफ टोटल ओबीडियंस in public and private, the sunnah is emblem that belies your condition. فرمایا کہ حقیقت کے بغیر کہ تم حضور علیہ السلام کی حقیقی اتباع کر رہے ہو پبلک میں بھی پرائیویٹ میں یعنی خلوت میں بھی جلوت میں بھی تم سنت پر صحیح معنوں میں چلو، جب تم اکیلے ہوتے ہو، جب تم تنہا ہوتے ہو تو اس وقت بھی کیا سنت پر چلتے ہو، जब लोगों में तो चलते हो। वरना फरमाया कि सुन्नत तो एक जो है वो सिर्फ मेडल की तरह और एक बोर्ड की तरह इस्तेमाल कर रहे हो कि जो हालांकि तुम्हें मेडल लगाया हुआ है कि मैं पुलिस ऑफिसर हूँ लेकिन तुम नहीं हो। तुम मेडल अपना लगाया हुआ है, अपना कोई बोर्ड या कोई टैग या कोई कार्ड जो है, तुम फलानी अथॉरिटी हो लेकिन तुम नहीं हो।
फिर फरमाया कि फिर तो सुन्नत को तुम जो ज़ाहरी सुन्नत की लामते हैं वो तो इससे फलामते हैं, दे आर एक्चुअली द साइंस ऑफ द सुन्ना, द आउटवर्ड सुन्ना. एंड इफ इट इज दैट एक्चुअली दैट यू आर नॉट द रियलिटी ऑफ सुन्ना, यू डोंट हैव इन पब्लिक एंड प्राइवेट, देन इट्स एन एम्बलम विच बिलाइज योर कंडीशन. मेक नो सच फॉल्स प्रीटेंसेस. तो फरमाया ऐसी मक्कारी की तरीके और जो है पुरतकल्लफ तरीके छोड़ दो, दिखावा छोड़ दो, तुम्हें यह नुकसान देगा. तुम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को भी अपनी बड़ाई के लिए इस्तेमाल कर रहे हो. तुम्हारे जितना भी कोई गुनाहगार हो सकता है तुम के भाई, जो सुन्नत तो इस्तेमाल करनी चाहिए थी अल्लाह के कुर्ब के लिए और दूसरों के साथ भी बेहतरी का रवैया रखने के लिए, और तुम उसको भी इस्तेमाल कर रहे हो अपनी ही, जिस तरह सियासतदान सियासत को इस्तेमाल कर रहे हैं, मालदार माल दौलत को इस्तेमाल कर रहे हैं, तो तुम सुन्नत से भी वही दुनिया हासिल कर रहे हो. फिर शेहब मदीन सेट इफ दिस इज द केस देन लाइक अदर पीपल आर यूजिंग वेल्थ टू प्रोजेक्ट देमसेल्फ एंड बिलिटल अदर्स, फेम, government power, and you are using sunnah as well for just such filthy motive, so you are not following at all, you are as a hypocrite of following sunnah. Tum from yani matlab ye hai ki tum munafiqat ikhtiyar kiye ho, jaise munafiq bahir mein to kehte hain hum ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam hum aapko mante hain, iza ja kal munafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah, wa aate kehte या रसूल हम गवाही देते आप अल्लाह के रसूल हैं. अल्लाह ने फरमाया वल्लाहु यशहदु इन्नहुम लका इन्नल मुनाफिकीन लकाज़िबून, अल्लाह सुब्हानहु सेड दैट दे आर लायर्स ऑल्दो दे आर सेइंग यू आर द मैसेंजर ऑफ अल्लाह. इस तरह फरमाया कि तुम दावा कर रहे हो तुम सुन्नत पे चल रहे हो लेकिन तुम्हारा बातिन इससे आरी है, तुम लोगों को हकीर समझते हो और जब अकेले में होते हो तो चलते नहीं, तो ये मुनाफिकत है, ये तुम झूठ दावे कर रहे हो. Then Shaykh Abu Madian said, have you not heard of this, the two people in the time of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam were punished in their graves? Farmaya tumne suna nahi ke Hazrat Ali Islam ke daur mein do bandon ke bare mein jo musalman the, aap par Islam ne farmaya ke unko unki qabron mein azab diya ja raha hai for not cleansing properly after urination, कि सही तरह इस्तंजा ना करने से, पेशाब से जो है वो पाकी ना इख्तियार करने की वजह से. व्हाई डू यू थिंक अल्लाह वुड पनिश फॉर दिस सिन द मोस्ट बिलवड पीपल ऑफ हिज मोस्ट बिलवड मैसेंजर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. फरमाया तुम्हारा क्या ख्याल है कि अल्लाह क्यों इन लोगों को सजा दे जो अल्लाह के रसूल के सहाबा हैं, अल्लाह के महबूब हैं, आगे सहाबा इकराम हैं, तो उनको अल्लाह पाक क्यों सजा दी है rather than to look over look and forgive, bajaye ke allah pak unko maaf kar deta ya unki galti ko nazar andaz karta, to unko wo jo asal mein wo ishara kar rahe hain ke hazur ul islam mein madina ke qabristan mein se guzre to farmaya ke in do qabr walon ko azab ho raha hai, ek to jo hai wo peshab ki behtiyati karta tha aur dusra jo hai wo zuban ki behtiyati yani matlab hai ke chugal khori wagaira karta tha. फरमाया ये तो कोई इतना जुर्म उस तरह नहीं है, मतलब उनका कुफर था, उनका नमाज़ी थे या नमाज नहीं पढ़ते, तो ये तो एक भाई चलो पेशाब की एहतियात नहीं, दूसरा ज़ुबान की असल पाक उनको नज़र. फरमाया कि क्यों अल्लाह पाक ने उनको सजा दी, द रीज़न फरमाया हिकमत उसकी ये है, वॉज अ लेसन टू ऑल अदर्स, द रीज़न फरमाया वजह यह कि दूसरे सब को सबक मिल जाए, ये कोई मजाक की बात नहीं है, ये कोई ऐसा वैसा मामला नहीं है कि सीरियस मसला है कि व्हेन इन क्या सबक मिले, व्हेन इन प्राइवेट कीप द सेम सुन्ना एंड द सेम अदब ऑफ अल्लाह अज़्ज़वजल एज व्हेन इन पब्लिक, द लेसन विच अल्लाह सुब्हानहु वतआला इज गिविंग थ्रू दीज पनिशिंग दीज द टू मुस्लिम्स ऑफ दैट टाइम, ही सेड द लेसन द टू अदर्स के देखो कि ये लोग जाहिर में तो नबी अलैहिस्सलाम के साथ थे, नमाजें भी पढ़ते थे, रोज़े भी रखते थे, ज़ाहरी सुन्नतों को भी फॉलो करते थे,
लेकिन जो प्राइवेट इनका जो मसला था, जो व्हेन दे वर इन प्राइवेट प्राइवेट जब कमरे में अपने बेडरूम में, व्हेन इन प्राइवेट कीप द सेम सुन्ना एंड द सेम अदब ऑफ अल्लाह सुभान व तआला व्हिच यू शैल एज व्हेन इन द पब्लिक। तो मैं सबक अल्लाह पर लेसन ये दिया कि जब लोगों के साथ जिस तरह तुम अल्लाह का अदब और सुन्नत पर चलते हो, जब अकेले हो, तन्हाई में हो, बीवी बच्चों के साथ हो, कहीं भी हो, तो फिर भी उसी तरह सुन्नत को फॉलो करो और अदब करो ना अल्लाह पाक। इवन इफ दैट प्राइवेट सिचुएशन इज द प्राइवेसी ऑफ टॉयलेट, अगर वो यहां तक के टॉयलेट में आप कहें, एक घर में होना वो भी प्राइवेसी है, बेडरूम में होना। फरमाया कि अल्लाह पाक ने सबक ये दिया नबी अलैहिस्सलाम यहाँ कि यहाँ तक अगर तुम सबसे अपनी प्राइवेट तरीन जगह टॉयलेट में होता है, फरमाया अगर वहाँ भी तुम सुन्नत को फॉलो नहीं करोगे और सिर्फ जाहिर में तुमने ढोंग रचाया हुआ है, तो फिर जो है वो तुम्हारा जो है यानी हशर और पकड़ हो सकती है। हमें सबक दिया जा रहा है, वो तो नेक लोग थे हुज़ूर अलैहिस्सलाम की शफात से उन्होंने अल्लाह पाक ने माफ़ कर दिया होगा। सो ही सेड दैट सो सेम सुन्ना सेम प्रोफेटिक अदब एंड द सेम अदब ऑफ अल्लाह सुभान व तआला व्हेन इन पब्लिक एज वेल यू शुड कीप इवन इफ दैट प्राइवेट सिचुएशन इज द प्राइवेसी ऑफ द टॉयलेट, अगर वो टॉयलेट का भी प्राइवेसी है, वहाँ भी सुन्नत का ख्याल रखो। अल्लाह डिसलाइक्स टू फेसेसनेस, अल्लाह को दो चेहरे वाले दो मुंह वाले यानी जो जो लोग हैं वो पसंद नहीं, कि जिनका भाई बाहर का कुछ और है, लोगों के सामने कुछ और हैं, घर में कुछ और हैं, टॉयलेट में कुछ और हैं, वो लोग जो है पसंद नहीं है। हमारे तो दो भी नहीं, दस दस चेहरे हैं, कारोबार लोगों के साथ और हैं, बाहर वाले लोगों के साथ और हैं, दोस्तों के साथ और चेहरा है, बी बच्चों के साथ और चेहरा है, मस्जिद में और चेहरा है। पहले तो कहते थे भाई दो मुँह बंदा और दो, आप तो दस दस मुँह हैं, पंद्रह पंद्रह, उनका क्या बनेगा? जब द टू फेसेडनेस इफ इट इज सच अ सीन टुडे, पीपल आर मोर देन टेन फेसेस विद पब्लिक दे आर डिफरेंट, विद द अदर पीपल दे आर डिफरेंट, विद प्राइवेट दे आर डिफरेंट, विद देयर फैमिली दे आर डिफरेंट, डिफरेंट पीपल। सो सैयदना अबू मदीन मगरबी गौस रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि सो लर्न द फुल सुन्ना एंड नो दैट द सुन्ना इज नॉट मेयर रिजेंबलेंस ऑफ एन आउटवर्ड कैरेक्टरिस्टिक। फरमाया सुन्नत को सीखो सही, सुन्नत सिर्फ जो है ज़ाहरी नकल का नाम नहीं है आप अलैहिस्सलाम की, सिर्फ ज़ाहरी नकल करो रूह के बगैर, मोहब्बत के बगैर। हाँ यस दिस इज़ अ स्टेप टुवर्ड सुन्ना, ये एक कदम ज़रूर है सुन्नत पर चलने के लिए, दिस इज़ अ स्टेप टुवर्ड सुन्ना, नॉट सुन्ना इट्सेल्फ। ज़ाहरी सिर्फ जो है नकल, फरमाया कि ये एक स्टेप एक ज़रूर है सुन्नत की तरफ, बट ये सुन्नत का रू नहीं, रादर सुन्ना। फरमाया ही सेड रादर सुन्ना हैज सेवन लेवल, सुन्नत जो असल सुन्नत है उसके सात दर्जे हैं। तो ये आपने बयान करके तो फिर आपने आगे वो सात दर्जे बयान किए कि असल सुन्नत क्या है। वैसे ही से द रियलिटी ऑफ सुन्ना हैज सेवन थिंग्स इन, तब वो सुन्नत बनती है असल में, वरना और अपर्स इट विल मीन a person is just learning sunnah. So he said there are seven darajat or seven levels of or seven elements of following the sunnah, that's when you will consider you are following sunnah, otherwise you should just consider you are moving steps towards sunnah. To wo bhi bahut aham hai, dekhe wo nahi pata hoga to sunnat ka hi nahi pata hoga. Saat darje saat cheeze hum jaise ghusl ke देखें कितनी सुन्नतें हैं, फ़राइद हैं, देर आर एलिमेंट्स, जिस तरह हम नमाज पढ़ते हैं नमाज के तेरह फ़र्ज हैं, तेरह चीज़ें हैं, फिर वो नमाज बनती है उससे, इस तरह रोज़े की चीज़ें हैं, इस तरह सुन्नत के में भी सात चीज़ें हों तो वो कामिल सुन्नत बनती है। इफ़ देर सेवन थिंग्स प्रेजेंट इन देन इट बिकम सुन्नत। अब वो तो फिर कभी आपको शायद बताएं इंशाल्लाह नेवर, तो लेकिन जो है कम अज़ कम आपको इल्म तो हो कि आप उल्टा थोड़ा बहुत जो
कर रहे हैं उससे तकबर के मुर्तकिब ना हो जाए, कि उसका उलट नतीजा निकल जाए। तो ये कदम है सुन्नत की तरफ आप बढ़ा रहे हैं, यू आर गोइंग टेकिंग स्टेप्स टुवर्ड्स सुन्नत। जो नकल कर रहे हैं इसके जो है अल्हम्दुलिल्लाह फ़ायदे हैं, लेकिन इसके इनका मतलब ये नहीं कि आपको सब कुछ मिल गया और आपको दूसरों पर जो है वो तो लाना तो और जो है यानी बुरा भला और दिल में उनको हकीर समझना, ये अगर असर हो रहा है तो गलत असर हो रहा है। आप समझें, यू शुड ट्राई टू अंडरस्टैंड कि दैट व्हाट इज़ द रियलिटी एंड द सेवन, वो सात चीज़ें क्या हैं, जो हूँ तो वो सुन्नत फिर बनता है, बंदा असल में सुन्नत पर अमल कर, नहीं है तो फिर वो जो है वो अभी सीख रहा है। तो सीखने वाले का तो नहीं चाहिए वो दूसरों को जो है वो जलील समझे, दूसरों को हकीर समझे, दूसरों की बेइज्जती करे और उनको जो है यानी इस तरह समझे। अल्लाह जल मजदू हमें सही समझ शमाइल की, सुन्नत की। तभी तो मशाइख की तालीमात से तो ये पता चलता है हमारी 20-20 40-40 साल 50-50 साल उम्र होगी, अभी सुन्नत का भी सही तमाना सही तरह पता नहीं हमें क्या बनेगा हमारा। तभी हैव एज टू 20, 30, 40, 50, 60 एंड एज शेह अबू मदीन इज एक्सप्लेनिंग, वी डोंट इवन नो द रियल द रू एंड द सेवन एलिमेंट्स विच मेक सुन्ना एंड मैनी पीपल थिंक दे आर फॉलोइंग सुन्ना, दे आर यूजिंग वर्ड्स एंड थिंग। तो ये है, तो अभी तवज्जो कर लें दुरूद और सलाम पढ़ लें थोड़ी देर के लिए। अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह ला हौला वला क़ुव्वता इल्ला बिल्लाह। يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، صلوات الله عليك يا حبيب السلام عليك يا شفيع السلام عليك يا شفيع المذنبين السلام عليك يا شفيع المذنبين يا نبي سلام رسول سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيب سلام عليك السلام رحمة للعالمين السلام عليك يا رحمة للعالمين يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيب سلام عليك السلام عليك يا خاتم النبيين السلام عليك يا
خاتم النبيين يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيب سلام وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين جمعہ کی نماز کے بعد جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو مرتبہ سات مرتبہ سورۃ اخلاص سورۃ فلق سورۃ ناس پڑھتا ہے تو اس کی اگلے جمعہ تک اللہ پاک حفاظت کرتا ہے تو یہ سنت عمل ہے جمعہ کی نماز کے بعد کیا جاتا ہے کسی وقت بھی پڑھ لے بندہ فوراً پڑھے تو زیادہ بہتر ہے قل شریف قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس پھر قل ہو اللہ احد قل اعوذ برب الفلق تو سات مرتبہ پڑھ لے تو یہ وہ مسنون عمل ہے کہ ہفتے بھر اس کا اثر بندے پر رہتا ہے الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلى آلہ وصحبہ اجمعین یا رب العالمین ہم پر رحم فرما تیرے گناہ گار بندے ہیں نماز ٹوٹی پھوٹی عبادات یہ درود و سلام اپنی بارگاہ میں قبول فرما حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں اس کا اجر و ثواب پیش فرما ہدیۃً تحفۃً آپ کے طفیل تمام انبیاء رسول صحابہ اہل بیت رضوان العالم اجمعین اولیاء صلحائے امت کو پہنچا یا ارحم الراحمین ہم پر رحم فرما مسلمانوں پر جن پر ظلم ہو رہا ہے مشرق و مغرب افریقہ عرب عجم عراق شام فلسطین کی چڑیاں جہاں کہیں بھی ہیں پر رحم فرما ان کی مدد و نصرت فرما ہمیں مدد کرنے کی توفیق عطا فرما یا رب العالمین ظالموں پر فتح فاسقوں پر اور کافروں پر فتح نصیب فرما ہر مسلمان کے گھر میں دل میں ایمان کی حفاظت فرما جان مال عزت کی حفاظت فرما اولاد کو ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا گھروں میں اتحاد اتفاق نصیب فرما جو وفات پا گئے مسلمان کی مغفرت فرما یا ارحم الراحمین ہمیں ہدایت کی راہ پر قائم رکھ کسی راہ پر موت نصیب فرما دوسروں کو اس طرف بلانے کی توفیق عطا فرما خود بھی قائم رکھ وصلی اللہ علی النبی الامی وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما آمین برحمتک یا ارحم الراحمین بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ نستغفر الله